Amir.
देख सकते हो ये कितना पावरफुल मोटर बन चुका है। छोटा छोटा काम करने के लिए अक्सर हमको ऐसे एक छोटा ड्रिल मशीन का जरूरत होता है, तो आप लॉन्ग लाइन फैन का मोटर से आराम से ऐसे एक पावरफुल मोटर बना सकते हो और उसको आप डायरेक्ट ऐसे चला सकते हो, क्योंकि ये 555 मोटर का बाप बन चुका है, उससे भी काफी पावरफुल मोटर बन चुका है।